एक 24 इंच का टीवी है जिसके अंदर TR67677 का बोर्ड लगा हुआ था। इसका रेगुलेटर आईसी 5 वोल्ट बर्न था और इसमें 1.8 वोल्ट वाला भी आईसी बर्न था। तो इसमें 5 वोल्ट के लिए और 1.5 वोल्ट के लिए अलग से इसमें बक कन्वर्टर का यूज़ किया गया है। इसमें दो बक कन्वर्टर यूज़ किया गया है। बक कन्वर्टर लगाने के बाद बोर्ड पूरी तरह से ओके हो गया। इसके फुल वीडियो देखने के लिए कमेंट करें, अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।